देखो भाई लोग, ये एसी आया था ब्लू स्टार कंपनी से। यहाँ पे जो भी एसी उतारा है ये 3 पाइप डैमेज कर दिए, 1, 2 और ये 3। अब इसको रिपेयर करेंगे, पहले अंदर से काट लेंगे, फिर इसमें दूसरा पाइप जोड़ के वेल्डिंग करेंगे इसको। देखिए भाई लोग, पाइप पूरा जोड़ दिए अंदर से जोड़ने के बाद से स्प्रिंग बेंडर से बेंड मारे हैं, फिक्स बेंडर नहीं करेगा। देखिए भाई प्रेसिंग कर रहा है अभी।